अल्लाह की बेशुमार मोहब्बत कुरान में एक आयत जो मुझे हमेशा रुलाती है, वो आयत मैं आपको बताना चाहता हूँ। ये आयत नेक लोगों के लिए नहीं है, उनके लिए जिन्होंने कभी नमाज नहीं पढ़ी, उनके लिए जिन्होंने शराब पी, जिना की और हमेशा गुनाह किया। अल्लाह ये नहीं कह रहे या अय्युहल मुजरिमुन, ए मुजरिम, ए क्रिमिनल, ए गुनहगार। अल्लाह ये नहीं कह रहे। अब सुने अल्लाह क्या कह रहे। अल्लाह एक नाफरमान से क्या बात कर रहे हैं। कुल या इबादियल्लज़ी असरफू अला अनफुसिहिम। अल्लाह अपने नबी को क्या कह रहे, कह दीजिए मेरे उन बंदों से जिन्होंने अपने जानों पे जुल्म किया है। जुल्म से मुराद क्या है कि जिन्होंने गुनाह किया। क्या कह दीजिए, ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, कि आप जो है अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। इन्नहु यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब जमीआ व इन्नहु हुवल गफ़ूरुर रहीम। मैं बड़ा माफ करने वाला हूँ, मैं तमाम गुनाहों को जो है माफ कर दूंगा।